रेलवे 200 बेस्ट क्वेश्चन सीरीज में द्विघात समीकरण के सवाल को हल करने का जादुई ट्रिक 12 को इस प्रकार से तोड़ेंगे कि वह -7 आ जाए। तो इसके लिए क्या करेंगे, -4 और -3 में 12 को तोड़ेंगे, गुना करने पर +12, जोड़ने या घटाने पर -7 हो जाएगा। यहाँ भी 8 को तोड़ेंगे, 4 और +2 में, गुना करने पर -8 और जोड़ने या घटाने पर -2 आएगा। 6 को इसमें तोड़ेंगे कितना, -3 और -2 में, गुना करने पर +6 आएगा और जोड़ने या घटाने पर -5 आएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, चिन्ह को क्या करेंगे, बदल देंगे, उलट देंगे, यानी +4 और 3 इसका आंसर हो जाएगा। इसका आंसर हो जाएगा कितना, +4 और -2 आंसर हो जाएगा। और इसका आंसर क्या हो जाएगा, +3 और +2 आंसर हो जाएगा, यानी चिन्ह को पलट देंगे।